क्या आप भी इन दिनों में सर्दी में दर्द या बलगमी खांसी से परेशान हैं? तो मैं लाई हूँ आपके लिए एक उपाय जो आपको सर्दी में बलगमी खांसी से राहत देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अदरक को पीसकर उसका रस निकालें और इसे शहद के साथ बराबर मात्रा में मिलाएं। इस मिश्रण को हल्का गर्म करें और दिन में 3-4 बार 1-1 चम्मच करके इसका सेवन करें। सिर्फ 2-3 दिनों में ही आपको इसका परिणाम दिखना शुरू हो जाएगा। इसी तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल इन होम आयुर्वेद को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली हर अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद।